ये हमने क्या लिया, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। ठीक है, नजर आ रहा है सबको? अब इसमें हम डालने वाले एल्यूमिनियम फॉइल। ठीक है, एल्यूमिनियम फॉइल किसकी जरूरत मिलता है, एल्यूमिनियम फॉइल है। ठीक है, देखिए अब रिएक्शन अभी स्टार्ट नहीं होते हुए नहीं दिखेगी आपको, लेकिन अब धीरे धीरे आपको नीचे बबल्स दिखेंगे इस एल्यूमिनियम फॉइल। ठीक है, अब थोड़ा टाइम लगेगा रिएक्शन को होने में, थोड़ा सा टाइम लगेगा। क्यों? क्योंकि वैल्यू डेंसिटी है। ठीक है, अच्छा इसके अपन हाइड्रोजन गैस निकल रही है कि नहीं निकल रही, उसके हम क्या कर सकते हैं, बलून को उसके ऊपर लगा सकते हैं, तो पता चलेगा हाँ कोई गैस निकल रही नहीं निकल रही। ठीक है, स्टार्ट हुआ। अब जब तक हाइड्रोजन गैस इवॉल्व हो रही है, निकल रही है धीरे धीरे, निकलना स्टार्ट हो गई है। दिख रहा है आपको बबल्स दिख रहे हैं, बबल्स दिख रहे हैं, एकदम बबल्स निकल रही है। यहाँ पे यहाँ जो पास में पीछे दिख रहा है बेटा आप लोगों को, देखो बबल्स निकल रहा है, निकल रहे। ये कौन सी गैस निकल रही है, हाइड्रोजन गैस। ठीक है, तो अब थोड़ी देर में बलून के अंदर आप देखोगे कि बलून के अंदर वो पूरी हवा हाइड्रोजन गैस जो होगी वो कैप्चर हो जाएगी। ठीक है, इसमें मतलब कि हाइड्रोजन गैस तो निकल रही है ना। इससे पता चला हमको, क्यों पता चला हाइड्रोजन गैस निकल रही है, बिकॉज बलून खुल रहा है, कोई तो गैस निकल रही है। अभी हाइड्रोजन निकल रही है कि नहीं निकल रही वो देखते हैं। कैसे देखेंगे, कैंडल को पास ले जाएंगे, ऑक्साइड निकलेगा तो हाइड्रोजन गैस। ठीक है, रिएक्शन पकड़ो इसको हाथ में बेटा, नीचे से पकड़ो। गणेश ऊपर से बलून हटा, हटाओ बलून बेटा, हाँ हटाओ। मैम काजल क्या है, ऑक्साइड नहीं? यस मैम। इसका मतलब कौन सी गैस है ये, हाइड्रोजन गैस। समझ में आया? ओके, अच्छा हाइड्रोजन गैस तो इवॉल्व हो रही है, तो ये जो नीचे आपको एल्यूमिनियम फॉइल में थोड़ी देर में ब्लैक नजर आएगा। क्यों ब्लैक नजर आएगा, क्योंकि आप एल्यूमिनियम फॉइल क्या बनते हैं, एल्यूमिनियम। ठीक है, अच्छा ये रिएक्शन कैसी होती है, ये रिएक्शन कैसी होती है, ऐसे हाथ टच करो इसको, गरम है, टच करो इसको, जबकि हमने इसको गरम किया है नहीं किया गरम, इसका मतलब ये रिएक्शन कैसी रिएक्शन है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन। ठीक है, गरम तो पास करो एक बार, पास करो गणेश। ऑक्साइड सुनाई थी? यस मैम। अपन ने बलून इसलिए लगाया था बिकॉज क्योंकि अपने पास में कॉक नहीं है अभी, और कॉक से मुंह बंद करने के बाद हम कर सकते थे, लेकिन हमने बलून इसलिए लगाया ताकि गैस अंदर ट्रैप हो जाए, और जब हम माचिस पास में लेके जाए तो अच्छे से हमको साउंड सुनाई। ठीक है, क्योंकि हमें पास में कौन सा सॉल्यूशन नहीं है, सॉल्यूशन नहीं है ना। तो हमारी कितनी 3 रिएक्शन कंप्लीट हो गई। एक्चुअली ये रिएक्शन